फ्लू हुआ या खासकर गला खराश वगैरह आई तो हम शहद की 1 चम्मच दे देते हैं। तो उसका तरीका ये ठीक है कि गर्म शहद दे दिया या कोई खास तरीके से उसको देना चाहिए? अच्छा, शहद का भी मैं बताऊंगी। अभी मैं आपको शहद देने का तरीका ये होता है कि अगर खांसी बहुत ज्यादा है, ठीक है, छोटे बच्चे, चाहे वो नौज़ायदा बच्चे हों, 2-3 महीने वाले बच्चे, 4 महीने के, इस तरह 6 महीने के, या आप बड़े, कोई भी है, तो उसका एक तरीका है। आप लोगों ने करना ये, चम्मच को गर्म कर लें बस। ओके, चम्मच गर्म कर लिए, इतनी सी उसके अंदर आपने क्या करना है कि 1 चम्मच, जो बड़ी चम्मच है, उसके अंदर आपने हनी डाल देना है। यानी वो, उसका मकसद कहने का ये है कि वो सिर्फ उस चम्मच के टेम्परेचर जितना गर्म होगा। ओके, ठीक है, उसको आपने मिक्स कर लिया। साथ में सिर्फ 2 बूंद अदरक के जूस की डाल दें। अदरक का जूस, अदरक पीस के उसी वक्त कूट के थोड़ी सी अदरक डाल दें, क्योंकि हमारी जो नानी अम्मा थी, हमारी अम्मी थी, हमारे बड़े बूढ़े जो भी थे, वो यही तरीका इलाज होता था उनका। और थोड़ी सी, क्या कहूँ कि चुटकी का चौथा हिस्सा काली मिर्च। ओके, हाँ, उसको मिक्स किया, क्योंकि अब वो चम्मच तो गर्म है, ठीक है, उसने जितना टेम्परेचर लेना था, वो गर्म चम्मच तो आप बच्चे के मुंह में या बड़े के मुंह में नहीं ना दे सकते। आपने बस उसके अंदर हिला के दूसरी चम्मच में डाल के फौरन से ले लेना। वो आप कहेंगे दूसरे पंजाबी में जिसको कोसा कोसा बोलते हैं। हाँ जी। हनी पकाना नहीं चाहिए, एक्चुअली हनी पकाते नहीं है, ठीक है। तो बस ये है कि आपने उसको कोसा कोसा नीम गर्म सा करके फौरन से दे दें, इंशाल्लाह फौरन आराम आ जाएगा। लेकिन आजकल की आवाम क्योंकि बहुत सुस्त है, तो मैंने इसका एक डिफरेंट तरीका निकाला है जी। ये उसी तरफ हाँ जी, वो ये है तरीका कि मुलट्ठी जो है ना, मुलट्ठी को आपने कूटना है। ओके, ठीक है, इतनी सी 1-1.5 इंच का पीस ले लें और उसको ना कूट लें, यानी काटना नहीं है, उसको कूट लें, उसको तोड़ लें। तोड़ के वो रेशे रेशे हो जाएंगी। तो आपने वो इतनी सी मुलट्ठी तकरीबन आधा कप हनी जो है उसके अंदर डाल के रख दें, और साथ में 1 चम्मच भर के अदरक का जूस डाल दें उसके अंदर। ओके, ठीक है, ये वो उनके लिए बता रही हूँ जिस तरह आजकल की जो माएँ वो कहती हैं कि हमने चम्मच गर्म करना है तो फिर उसमें हनी कैसे डालें। ये उनके लिए बता रही हूँ कि जो इस तरीके से अपने बच्चों को, अपने आप को सेफ रख सकती हैं एंटीबायोटिक की निस्बत। ठीक है, तो आप लोगों ने करना ये कि 2 चम्मच जब अदरक का जूस उसमें डाल दें, मिक्स करके आप ढक के रखते, 2 महीने भी उसने खराब नहीं होना। जो अदरक का जूस होगा ना, वो मुलट्ठी जो हमने उसके अंदर कूट के डाली, वो अपने अंदर सक कर लेगी। ओके, वैसे भी गला खराब हो तो वो देखा मुलट्ठी लेते ये कवाल हजरात, गायक हजरात, सबके पास मुलट्ठी होती है, या वो पान वाले बहुत ज्यादा मुलट्ठी डाल के देते हैं, गला खराब है ये खा लें। तो ये गले खराब का मैं स्पेशल बता रही हूँ, जो गले में अमूमन खराट होती है, जिसको हम बोलते हैं ना हर वक्त वो रेशा सा आपको पता है, बलगमी, उसका डिफरेंट है, मैं उसका आगे चल के बताऊंगी। लेकिन ये मैं बताऊं, ये आपने ये 2 महीने भी खराब नहीं होगा। ठीक है, जैसे ही आपको थोड़ा सा फील हो रहा है, ये डेली ले लें, इसका कोई नुकसान नहीं है। ये आपका गला भी साफ करेगा, आपकी स्किन भी अच्छी करेगा, आप ओवरऑल आपको फील होगा कि शायद मेरा गला खराब है ही नहीं। लेकिन ठंडा पानी नहीं पीना, ठीक है, एसी में डायरेक्ट नहीं, अपने आप का पहले ख्याल रखना है, ठीक है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रही कि आप ठंडा पानी पियो फिर ये खाई जाओ।